Hi everyone, welcome to Arpita Sharma classes. I am Arpita Sharma, your educator, and today we are going to do a syllabus discussion of GS paper 1. आज की क्लास में हम GS paper 1 का syllabus discussion करने वाले हैं because there are many students who are not aware of the proper syllabus and that is why they do not know if medieval Indian history has to be studied in mains or is it just to be studied in prelims. And this confusion, we are going to solve this confusion in today's class. The PDF of this session, you will be getting it on our Telegram channel, that is Simplifying UPSC with Ease. The link is also given below in the description box. You can download the PDF from the channel itself. Let's start the class without any delay. Class shuru karte hain kisi delay ke bina. So before we start the class, here's a small announcement for all of you. As you can see that the Unacademy CSE Mentors Workshop has been launched by Unacademy Plus, wherein the topic that will be discussed is Urban Crisis in India, which is a part of your GS paper 3 and your essay paper. It's a crucial topic for your essay paper. So if you're preparing for essay, the current affairs section has to be prepared holistically. Urban Crisis in India, this topic will be discussed by Sunita Narayan, who is also an environmentalist, Director General of Center for Science and Environment, and top Unacademy educator, Mr. Sudarshan Gujar, sir. It will be a free live class and it will be conducted today, that is on December 11th at 5 PM. Aaj 5 baje ye class conduct hogi. To zarur is class mein participate kijiyega. It's free of cost. And it is beneficial for your essay writing for mains. The session will be conducted in Hindi and notes will be provided in English. And to unlock the plus experience for free and start learning from the best, you need to use this code ARPITA10 while you watch these free classes. What you need to do is you have to download the Unacademy Learning app. You have to register yourself on it, or if you are already registered, then sign in on the app. And then choose the goal as UPSC CSE. Click on the link given below in the description box for this video, for this free class. And then if prompted, use this code ARPITA10 to unlock your free plan. It's an invite code to watch all the classes on Unacademy Plus for free. So do not miss this important class. It's a very important class that's going to take place today at 5 PM. So without any delay, let's start the class. Class shuru karte hain. So when we talk about GS paper 1, जब हम GS paper 1 की बात करते हैं, we have ancient history, ठीक है, GS paper 1 में हमारे पास होता है ancient history. GS paper 1 की बात करें तो हमारे पास history है, basically syllabus में they have said history, ठीक है. And when we talk about prelims, this is mains, ये तो हो गया mains, ये हो गया आपका prelims. GS paper 1 history की बात करता है. And if I look at the syllabus, it स्पेसिफिकली सेज, अगर आप सिलेबस में देखो जो यूपीएससी ने प्रोवाइड किया है, इट सेज इंडियन हेरिटेज एंड कल्चर. सिलेबस में लिखा है इंडियन हेरिटेज एंड कल्चर कॉमा हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी ऑफ वर्ल्ड एंड सोसाइटी. दिस इज द टैगलाइन, दिस इज द हेडिंग इन द सिलेबस प्रोवाइडेड बाय यूपीएससी, ठीक है. अब इंडियन हेरिटेज एंड कल्चर मीन्स आर्ट एंड कल्चर, इसका मतलब क्या होता है आपका आर्ट एंड कल्चर, ठीक है. एंड इन आर्ट एंड कल्चर यू हैव टू स्टडी द एंशियंट आर्ट एंड कल्चर, यू हैव टू स्टडी द मिडीवल इंडियन यू नो आर्ट एंड कल्चर, ठीक है, एंड द मॉडर्न आर्ट एंड कल्चर. आर्ट एंड कल्चर के अंदर आपको एंशियंट मिडीवल पीरियड का आर्ट एंड कल्चर पढ़ना है. फॉर एग्जाम्पल द संगम एज, इट इज नॉट देयर इन मिडीवल इन द मेन्स इन जीएस पेपर वन. But they will ask you the art and architecture of medieval Indian history of Sangam Age. Chola Empire आपका history optional का part है. Administration, राजाओं के नाम, right? ये सारे आपको पढ़ने हैं prelims के लिए और history optional के लिए. But Chola Empire का जो art and culture होगा वो आपको mains के लिए GS paper 1 में पढ़ना है, ठीक है. So the art and culture of medieval Indian history you have to study. Whatever empires we are studying, the art and culture of that you have to study. Okay, for mains GS paper 1. And the empire's administration, the empire's political situation, the empire's geography, and the empire's ruler's name, etc. You have to study that for prelims.
तो जो एम्पायर, जो राज्य, जो डायनेस्टी, जो वंश हम पढ़ते हैं मिडिवल इंडियन हिस्ट्री में ना, उसका आपको एडमिनिस्ट्रेशन, पॉलिटिक्स, सोसाइटी, वो प्रिलिम्स के लिए पढ़ना है, मेंस में नहीं आता है, सिलेबस में कहीं नहीं लिखा है। आपको एम्पायर्स का आर्ट एंड कल्चर मेंस के लिए पढ़ना है, ठीक है। नाउ इट टॉक्स अबाउट हिस्ट्री, सो हिस्ट्री के अंदर भी यूपीएससी हैज गिवन सब टॉपिक व्हाट यू हैव टू स्टडी इन मेंस। मेंस में आपको हिस्ट्री में क्या पढ़ना है, सब टॉपिक यूपीएससी ने बहुत क्लियरली अच्छे से दिया है। एंड व्हाट आर द सब टॉपिक्स, फर्स्ट सब टॉपिक इज मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री। पहला सब टॉपिक है मेंस में हिस्ट्री के अंदर मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री दैट यू हैव टू स्टडी फ्रॉम द मिडल ऑफ 18th सेंचुरी, यानी कि मुगल रूल जो है उस मुगल रूल के बाद, औरंगजेब के बाद, औरंगजेब तक 17th सेंचुरी था, उसके बाद लेटर मुगल्स एंड द यूरोपियंस व्हेन दे केम टू इंडिया, फ्रॉम दैट टाइम पीरियड यू हैव टू स्टडी, ठीक है, टिल द प्रेजेंट, ठीक है। तो दिस इज मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, ये आपका मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री है। सेकेंडली, यस, फ्रॉम प्लासे, मिडल ऑफ 18th सेंचुरी, यानी कि प्लासे, बैटल ऑफ प्लासे से लेकर प्रेजेंट तक, यानी कि 1947 तक जब इंडिपेंडेंस मिला, तब तक आपको मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री प्रिपेयर करनी है। देन इन मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री यूपीएससी हैज सेड इन द सिलेबस मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री फ्रॉम अबाउट मिडल ऑफ 18th सेंचुरी अंटिल प्रेजेंट सिग्निफिकेंट इवेंट्स, दैट मीन्स इंपॉर्टेंट इवेंट्स दैट टुक प्लेस इन मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, पर्सनैलिटीज जैसे कि फ्रीडम फाइटर्स हो गए, नेशनलिस्ट लीडर्स हो गए, ये आपको पढ़ने हैं। एंड इश्यूज इन मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, वेरियस इश्यूज, चंपारण इशू, राइट, खेदा सत्याग्रह, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक, क्विट इंडिया मूवमेंट, जितने भी मेजर इश्यूज हुए हैं, सूरत स्प्लिट, लखनऊ पैक्ट, ऑल दीज यू हैव टू स्टडी। देन द नेक्स्ट सब टॉपिक इन द सिलेबस इज द फ्रीडम स्ट्रगल। नेक्स्ट जो सब टॉपिक है ना सिलेबस में, वो लिखा है फ्रीडम स्ट्रगल, एंड दे हैव रिटन इट्स वेरियस स्टेजेस। फ्रीडम स्ट्रगल्स चार स्टेजेस में हुए थे। इफ यू हैव स्टडीड मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री यू विल नो फ्रीडम स्ट्रगल टुक प्लेस इन फोर फेजेस, ठीक है। इट स्टार्टेड फ्रॉम रिवोल्ट ऑफ 1857, ठीक है। तो दो स्टेजेस यू हैव टू स्टडी, एंड देन यूपीएससी हैज रिटन इम्पॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूटर्स और कॉन्ट्रीब्यूशंस, यानी कि किन लोगों ने इस फ्रीडम स्ट्रगल में अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दिया, ठीक है, अपना योगदान दिया। ऑल द इम्पॉर्टेंट पर्सनैलिटीज हु पार्टिसिपेटेड इन द फ्रीडम स्ट्रगल, हु डाइड इन द फ्रीडम स्ट्रगल और हु वर जेल्ड इन द फ्रीडम स्ट्रगल, एंड द पर्सनैलिटीज हु इन्वेंटेड न्यूज पेपर्स, ऑल इंडिया रेडियो। उषा मेहता के ऊपर क्वेश्चन आया था 2013 में, इन 2013 अ क्वेश्चन केम ऑन उषा मेहता इन 2013 बिकॉज शी वॉज रनिंग दी सीक्रेट ऑल इंडिया रेडियो ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस ड्यूरिंग द ब्रिटिश रूल। ब्रिटिश रूल के दौरान सीक्रेटली ऑल इंडिया रेडियो को चलाती थी, मैनेज करती थी उषा मेहता जी, क्योंकि जो भी इंडियन नेशनल कांग्रेस के मैसेजेस होते थे वो जनता तक सीक्रेटली पहुंचाती थी, ठीक है। अब ये पॉइंट आप मिस कर दोगे, क्यों? क्योंकि स्पेक्ट्रम में ये दो लाइन में ही एक्सप्लेन किया हुआ है। इन स्पेक्ट्रम दिस पॉइंट हैज बीन एक्सप्लेन इन टू लाइन्स ओनली, एंड द स्टूडेंट्स हु डू नॉट स्टडी स्पेक्ट्रम और डू नॉट हैव द आइडिया ऑफ सिलेबस दे विल मिस इट, ठीक है। इसलिए इट इज सेड दैट इफ यू आर रीडिंग स्पेक्ट्रम ट्राई टू एटलीस्ट रिवाइज इट थ्राइस। अगर तीन बार रिवाइज करोगे, इन बिटवीन द लाइन्स पढ़ोगे, तब जाकर आपका प्रिलिम्स में एंड मेंस में मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री परफेक्टली 200% गारंटीड प्रिपेयर हो जाएगा, ठीक है। एंड देन द सिलेबस सेज, नेक्स्ट पार्ट ऑफ द सिलेबस इज पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया, यानी कि आफ्टर इंडिपेंडेंस व्हाट वर द चैलेंजेस दैट वी फेस्ड, ठीक है, एंड हाउ डिड वी कंसोलिडेट आवर नेशन। बिकॉज हम जानते हैं कि इंडिपेंडेंस के बाद प्रिंसली स्टेट्स इंडिया से जुड़ने के लिए मना कर रहे थे। आफ्टर इंडिपेंडेंस द प्रिंसली स्टेट्स दे वर नॉट अग्रीइंग टू ज्वाइन इंडिया, सो हाउ डिड आवर नेशनलिस्ट लीडर्स दे कन्विंस्ड द प्रिंसली स्टेट्स टू ज्वाइन इंडिया। देन द ईस्ट पाकिस्तान वॉर, द बांग्लादेश लिबरेशन वॉर इन 1971, इट ऑल्सो हैपेंड। तो ये पोस्ट इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस के बाद पार्टीशन, माइग्रेशन, पॉवर्टी, इकोनॉमिक कंडीशन, प्रिंसली स्टेट्स, ऑल दिस यू हैव टू स्टडी, ठीक है। यहां तक पॉइंट्स क्लियर हो रहे हैं तो जल्दी से बताओ। देन द सिलेबस सेज वर्ल्ड हिस्ट्री, फिर सिलेबस आपका बात करता है वर्ल्ड हिस्ट्री के बारे में, ठीक है। इट सेज हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड, ठीक है, यानी कि यहां तक आपका मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री खत्म, अब आपको पढ़नी है हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड। नाउ स्टूडेंट्स इफ दे डोंट नो द सिलेबस दे विल स्टडी एनीथिंग,
क्योंकि वर्ल्ड हिस्ट्री इज वेरी वास्ट, वर्ल्ड हिस्ट्री तो काफी वास्ट है। अब जिनको सिलेबस नहीं पता वो तो बोलेंगे कि यूपीएससी कितना पूछता है, पर जिनको सिलेबस पता है उन्हें पता है यूपीएससी ने बहुत लिमिटेड पार्ट पूछे हैं इस वर्ल्ड हिस्ट्री से, ठीक है। सो यूपीएससी इज आस्क्ड दैट व्हाटएवर इवेंट्स व्हिच हैव स्टार्टेड फ्रॉम द 18th सेंचुरी, दोज इवेंट्स यू हैव टू स्टडी इन वर्ल्ड हिस्ट्री। फॉर एग्जाम्पल द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, फॉर एग्जाम्पल द वर्ल्ड वॉर्स, ठीक है, एंड द रीड्रॉल आफ्टर द वर्ल्ड वॉर्स, द रीड्रॉल ऑफ बाउंड्रीज। वर्ल्ड वॉर के बाद कैसे आपकी ग्लोबली जो बाउंड्रीज थी वो रीड्रॉ हुई थी, यूएसएसआर का ब्रेक होना, यूएसएसआर सोवियत यूनियन जब टूटा था बिखरा था तो कौन कौन से नेशंस निकल कर आए थे उसमें से। देन यू हैव टू स्टडी कोलोनाइजेशन, राइट, हाउ ब्रिटिशर्स वर कोलोनाइजिंग नॉट जस्ट इंडिया बट अफ्रीका ऑल्सो, अदर नेशंस ऑल्सो, तो आपको कॉलोनाइजेशन के बारे में पढ़ना है। देन यू हैव टू स्टडी डीकोलोनाइजेशन, इंडिया ने फ्रीडम ले लिया, इंडिया अचीव्ड फ्रीडम, सो वी गॉट डीकोलोनाइज्ड, हम तो ब्रिटिश रूल से बच गए, निकल गए, तो हम डीकोलोनाइज्ड हो गए। ऐसे ही अफ्रीका भी बचा था ब्रिटिश रूल से, कैसे बचा था वो आपको पढ़ना है। विच वर द नेशंस हु फॉट फॉर देयर फ्रीडम, अमेरिकन रेवोल्यूशन, फ्रेंच रेवोल्यूशन, वो आपको पढ़ना है, ठीक है। देन यू हैव टू स्टडी द कॉन्सेप्ट्स ऑफ कैपिटलिज्म, क्योंकि जैसे जैसे अब हमें फ्रीडम मिल रही थी हम अपने ही फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी बना रहे थे। एज वी वर गेटिंग फ्रीडम वी वर क्रिएटिंग आर ओन इकोनॉमी, आर ओन डेमोक्रेसी, सो कैपिटलिज्म इमर्ज्ड। यू हैव टू स्टडी व्हाट इज कैपिटलिज्म, व्हाट इज सोशलिज्म, व्हाट इज कम्युनिज्म, ठीक है। ये जो कॉन्सेप्ट है किन किन कंट्रीज ने इन कॉन्सेप्ट को अडॉप्ट किया, विच कंट्रीज अडॉप्टेड दीज कॉन्सेप्ट, दैट यू हैव टू स्टडी, एंड व्हाट वर द इफेक्ट्स ऑफ दीज टर्म्स ऑन द सोसाइटी, सोसाइटी पर इन टर्म्स का, इस इकोनॉमिक यू नो थिंकिंग का क्या असर पड़ा, वो आपको पढ़ना है। सो दिस इज द सिलेबस ऑफ मेन्स जीएस पेपर वन, ये आपका सिलेबस है मेन्स के जीएस पेपर वन का। तो बच्चे जो एंशियंट इंडियन हिस्ट्री को मेंस के पर्सपेक्टिव से पढ़ते हैं उनको ये नहीं पता कि वो हिस्ट्री ऑप्शनल के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है। सो इफ यू डू नॉट हैव हिस्ट्री ऑप्शनल देन डू नॉट गो डीपर इनटू यू नो एंशियंट इंडियन हिस्ट्री और मिडिवल इंडियन हिस्ट्री, ओके। सो यू हैव टू स्टडी एंशियंट एंड मिडिवल ओनली फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ प्रिलिम्स, आपको प्रिलिम्स के पर्सपेक्टिव से ही एंशियंट और मिडिवल को पढ़ना है। अब प्रिलिम्स के पर्सपेक्टिव से क्या पढ़ना है वो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अब सिलेबस देख लेते हैं विद द सोर्सेज, ठीक है। आई एम गोइंग टू गिव यू द सिलेबस प्रॉपर एंड द सोर्स फ्रॉम वेयर यू हैव टू प्रिपेयर इट। प्री हिस्टोरिक पीरियड यू हैव टू प्रिपेयर, नाउ दिस इज फॉर प्रिलिम्स अगेन, नॉट मेन्स। ये मत समझना कि बहुत डिटेल में पढ़ेंगे मेन्स के लिए, नहीं, ठीक है। हम पढ़ने वाले हैं प्रिलिम्स के लिए एंशियंट हिस्ट्री को। यस, इफ यू हैव हिस्ट्री ऑप्शनल देन यू हैव टू स्टडी इन डिटेल, Why did Neolithic, you know, revolution took place? Neolithic revolution क्यों हुआ, इतना डिटेल में नहीं पढ़ना, ठीक है, डीप में नहीं जाना। सो हरप्पन सिविलाइजेशन, प्री हिस्टोरिक पीरियड, दीज वेदिक एज, दीज यू हैव टू स्टडी फ्रॉम एंशियंट इंडिया बाय आर एस शर्मा एंड मिडिवल इंडिया बाय सतीश चंद्रा। ये जो ओल्ड एनसीईआरटीज है ना आर एस शर्मा और सतीश चंद्रा की, इससे आपको ये आपके एंशियंट इंडियन हिस्ट्री के टॉपिक्स प्रिपेयर करने हैं। एंड व्हाट विल यू स्टडी इन एंशियंट इंडियन हिस्ट्री, यू विल स्टडी महाजनपद पीरियड, वेदिक एज, आईवीसी, प्री हिस्टोरिक पीरियड, मौर्यन एज, देन ईरानियन एंड मैकेडोनियन इन्वेजन। ये पॉइंट्स आपको सिर्फ प्रिलिम्स के पर्सपेक्टिव से ही पढ़ने हैं, आपको डीप मेन्स में नहीं जाना। हिस्ट्री ऑप्शनल है तो डीप में पढ़ना है। देन ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल दैट वी स्टार्टेड यस्टरडे, हमने ये ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, ये भी आपको पढ़ना है प्रिलिम्स के पर्सपेक्टिव से, दैट विच थ्री नेशंस और विच थ्री एम्पायर्स वर इन्वॉल्व इन ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल, देवर राष्ट्रकूटास, प्रतिहाराज एंड पालास। तो आपको ये याद रखना है कौन सी तीन पार्टीज थी जो इन्वॉल्व थी, एंड दे विल ऑल्सो, दे कैन ऑल्सो आस्क यू इन प्रिलिम्स ओवर विच स्टेट देवर फाइटिंग। ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल में कौन से स्टेट के ऊपर लड़ाई चल रही थी तीनों पार्टीज के बीच में, दैट फाइट वेंट ऑन फॉर 350 इयर्स, दैट वाज कन्नौज। तो आपको कन्नौज को याद रखना है। देन दे कैन गिव यू थ्री स्टेटमेंट्स, ठीक है, स्टेटिंग द रीजन व्हाई कन्नौज वाज इम्पोर्टेंट, व्हाई यू नो दी थ्री पार्टीज वर फाइटिंग ओवर कन्नौज। दे विल आस्क यू टू आइडेंटिफाई द करेक्ट रीजन, आपको तीन स्टेटमेंट दे देंगे कि ये इनमें से कौन सा रीजन सही है कि क्यों ये तीनों पार्टीज कन्नौज के लिए लड़ रही थी। द रीजन इज सिंपल, बिकॉज इट वॉज नियर द गैंजेटिक वैली, सो इट हैड अ फर्टाइल लैंड, ठीक है, इसकी जो एरिया था, लैंड थी, बहुत फर्टाइल थी, ये गैंजेटिक वैली के आसपास थी, ठीक है, तो इसीलिए इसके ऊपर लड़ाई चल रही थी।
ठीक है, क्लियर होगी। और ये कहां पर था? वेस्टर्न यूपी में था। वेयर वॉज इट? इट वॉज इन वेस्टर्न यूपी। तो दैट इज वाई देवर ट्राइंग टू यू नो ग्रैब इट। तो इस तरीके से प्रिलिम्स के पर्सपेक्टिव से आपको तैयार करना है। और आपको पता कैसे चलेगा कि हमें प्रिलिम्स के लिए क्या पढ़ना है? पीवाई की जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं या पीवाई क्यूज हैं, उनके थ्रू पता चलेगा। ठीक है, क्लियर हो गई बात। नाउ प्रिलिम्स के लिए ना आपको ये सारे ऊपर ऊपर से एडमिनिस्ट्रेशन के पॉइंट्स, सोसाइटी के पॉइंट्स, इको के पॉइंट्स, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन उस जमाने में कैसा था, ये पॉइंट्स पढ़ने हैं प्रिलिम्स के लिए। मेंस के लिए आपको इनके आर्ट एंड कल्चर को प्रिपेयर करना है। फॉर मेंस यू नीड टू प्रिपेयर द आर्ट एंड कल्चर ऑफ दिस पीरियड। ठीक है, एंड फॉर दैट यू कैन रेफर तमिलनाडु हिस्ट्री टेक्स्ट बुक ऑफ क्लास 11th। ठीक है, यहां तक पॉइंट्स क्लियर हो गए आपको। अब बात करते हैं आर्किटेक्चर की। अब ये है आपका मेंस का पार्ट। दिस इज अ पार्ट ऑफ योर मेंस जीएस पेपर 1। इन आर्किटेक्चर यू विल स्टडी केव आर्किटेक्चर, टेंपल आर्किटेक्चर, इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर, मॉडर्न आर्किटेक्चर। ये आपके आर्ट एंड कल्चर का पार्ट है। सो मॉडर्न आर्किटेक्चर अंडर द ब्रिटिश रूल, व्हाट काइंड ऑफ आर्किटेक्चर वी हैड? ग्रेको रोमन आर्किटेक्चर। ठीक है, हमारे पास रोमन आर्किटेक्चर था ब्रिटिशर्स के टाइम पीरियड में, इंडो रोमन आर्किटेक्चर। ठीक है, इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर आप पढ़ेंगे। टेम्पल आर्किटेक्चर्स द नागरा, द्राविडा, विसारा स्टाइल, ये आर्ट एंड कल्चर की क्लासेस में आप पढ़ेंगे। एंड आप सोर्सेस कहां से कवर कर सकते हैं? इंट्रोडक्शन टू आर्ट एनसीईआरटी क्लास 11th, लिविंग क्राफ्ट ट्रेडिशंस ऑफ इंडिया एनसीईआरटी क्लास 12th, और यू कैन रेफर टू नितिन सिंघानिया सर्स बुक एंड सीसीआरटी वेबसाइट ऑन आर्ट एंड कल्चर। गवर्नमेंट की एक वेबसाइट है सीसीआरटी, आप उसको भी रेफर कर सकते हो प्रिलिम्स और मेंस की प्रेपरेशन के लिए। क्लियर हो गई यहां तक बात सबको? इफ दिस मच इज क्लियर प्लीज लेट मी नो। ठीक है, ऑल राइट। नाउ फॉर प्रिलिम्स, प्रिलिम्स के लिए आपको मिडिवल इंडियन हिस्ट्री में कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं? इन प्रिलिम्स मिडिवल इंडियन हिस्ट्री यू हैव टू स्टार्ट विद द संगम एज, बिकॉज गुप्ता एज जो है वो एंशियंट तक का पार्ट है। फ्रॉम प्री हिस्टोरिक पीरियड टिल गुप्ता एज इट्स अ पार्ट ऑफ योर एंशियंट इंडियन हिस्ट्री। यू हैव टू प्रिपेयर इट फॉर प्री, नॉट फॉर मेन्स, फॉर प्री। संगम एज रीजनल किंगडम्स, प्रतिहारास, पालास, चोला एम्पायर, देन टर्किश इन्वेजन, देन राजपूत स्टेट्स, दिल्ली सल्तनत, मुगल एम्पायर, मराठा एम्पायर, सर्दन डायनेस्टीज, विजयनगर एम्पायर, ब्राह्मणी एम्पायर, ऑल दीज मूवमेंट्स, भक्ति एंड सूफी मूवमेंट्स, यू हैव टू स्टडी फॉर योर प्रिलिम्स। ये सारे आपको डायनेस्टीज और एम्पायर्स प्रिलिम्स के लिए तैयार करने हैं। ठीक है, और मेन्स में इन सबके आर्ट एंड कल्चर को पढ़ना है। ठीक है, for prelims you have to prepare these empires holistically, and for mains you just have to focus on art and culture. अगर आप mains की तैयारी कर रहे हो तो याद रखना आपको कुछ ही points पे focus करना है, वो है administration of the empires। ठीक है, then you have to study the for mains administration आपको पढ़ना है the society at that time। for example अगर आप चोला empire को पढ़ रहे हो तो उस time पे society कैसी थी? was it free for women or was it closed for women? Then you have to study the trade and commerce. आपको trade and commerce पढ़ना होगा, that's it. इतना ही prepare करना है, deep में बिल्कुल नहीं पढ़ना, गलती से भी deep में मत जाना। अगर history optional है तो deep में पढ़ो। ठीक है, ठीक है। So if you are preparing for mains GS paper 1, map based questions are not asked, that is asked in history optional. So don't waste your time waste नहीं करना है। यहां तक point clear हो गया। Now in religion section what they can ask? Whatever empires you are studying, you have to study the religion also. Now in detail you do not have to study the religion. Detail mein religion nahi padhna aapko GS paper 1 ke liye. You just have to study whether they were following Buddhism or Jainism or Christianity or Islam or Hinduism. Theek hai? Because aapke prelims mein question aa sakta hai. Prelims mein they can ask that Chola empire mein kaun sa religion prominent tha, ya phir Vijayanagar empire mein kaun sa religion zyada prominent tha. ठीक है, तो प्रिलिम्स में वन लाइनर क्वेश्चन आ सकता है, मेंस में इतना जरूरी नहीं है। ठीक है, यहां तक पॉइंट क्लियर हो गया। फिलोसफी की बात करते हैं तो फिलोसफी इज आस्क्ड इन प्रिलिम्स, ये आपका प्रिलिम्स में आता है, इन मेंस इट इज नॉट आस्क्ड। ठीक है, ये आपका पोर्शन प्रिलिम्स का है, मेंस का नहीं है। ये भी आपका पोर्शन जो है प्रिलिम्स का है, मेंस का नहीं है। इंडियन म्यूजिक पोर्शन इज फॉर मेंस, ये आपका मेंस एंड प्रिलिम्स दोनों में पूछा जाएगा, बिकॉज दिस इज अ पार्ट ऑफ आर्ट एंड कल्चर। ठीक है, फिलोसफी पोर्शन अगेन प्रिलिम्स में पूछा जाएगा, नॉट इन मेंस। इंडियन म्यूजिक प्रिलिम्स एंड मेंस बोथ, इंडियन डांस प्रिलिम्स एंड मेंस बोथ, बिकॉज इट्स इन आर्ट एंड कल्चर। थिएटर
ये सिर्फ प्रिलिम्स में पूछा जाएगा. थिएटर विल ओनली बी आस्क्ड इन प्रिलिम्स. पपेट्री ओनली बी आस्क्ड इन प्रिलिम्स. ये भी सिर्फ प्रिलिम्स में पूछा जाएगा. तो आप नितिन सिंघानिया सर की किताब से इसको आराम से प्रिपेयर कर सकते हो. ठीक है. नाउ द भक्ति सूफी मूवमेंट, इट इज आस्क्ड इन बोथ प्रिलिम्स एंड मेंस. ये हमेशा एक क्वेश्चन इस मूवमेंट से मेंस में जरूर आता है. ठीक है. दैट वाई दिस मूवमेंट स्टार्टेड और दिस मूवमेंट इज नोन एज द रेवोल्यूशन ऑफ इंडियन मिडिवल इंडियन हिस्ट्री. वाई एक्सप्लेन और डिस्कस और क्रिटिकली एनालाइज कि मिडिवल इंडियन हिस्ट्री का रेवोल्यूशन मूवमेंट माना जाता है भक्ति और सूफी मूवमेंट. वाई? बिकॉज दिस मूवमेंट यू नो रिमूव्ड द कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन फ्रॉम द सोसाइटी. ये जो मूवमेंट था ना, इस मूवमेंट को कोई भी ज्वाइन कर सकता था, लोअर कास्ट पर्सन ऑल्सो, हायर क्लास कास्ट पर्सन ऑल्सो. भक्ति मूवमेंट वॉज स्टार्टेड बाई द पीपल फ्रॉम द लोअर कास्ट, राइट? इट शोड दैट इफ यू वॉन्ट टू रीच गॉड, कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन इज नॉट अलाउड इन द पाथ ऑफ गॉड. भगवान तक जाना है तो उसमें कास्ट नहीं देखी जाती. गॉड और द यूनिवर्सल सोल, इट डज नॉट लुक एट योर कास्ट और योर रिलीजन. इट जस्ट वॉन्ट्स योर लव. दैट वॉज द मैसेज ऑफ भक्ति मूवमेंट. ठीक है, यहां तक बात क्लियर हो गई. देन लैंग्वेज एंड लिटरेचर, दे आर आस्क्ड इन प्रिलिम्स. लैंग्वेज लिटरेचर आपका प्रिलिम्स का पार्ट है. ठीक है. देन फेयर्स एंड फेस्टिवल्स, अगेन प्रिलिम्स. साइंस एंड टेक्नोलॉजी, प्रिलिम्स मीन्स बोथ. नाउ व्हाट इज साइंस एंड टेक्नोलॉजी? नॉट द मॉडर्न डे साइंस एंड टेक्नोलॉजी, द साइंस टेक्नोलॉजी ऑफ एंशियंट एंड मिडिवल इंडियन हिस्ट्री. हम एंशियंट इंडियन हिस्ट्री की क्लास में पढ़ते हैं कि गुप्ता एम्पायर जो है, गुप्ता पीरियड, दैट पीरियड इज नोन एज द गोल्डन एज बिकॉज साइंस एंड टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट टुक प्लेस इन दैट एज. ठीक है. तो इसलिए वी स्टडी साइंस एंड टेक्नोलॉजी ऑफ एंशियंट पीरियड, मिडिवल पीरियड, फ्रॉम प्रिलिम्स एंड मेंस पर्सपेक्टिव. बोथ, दोनों के पर्सपेक्टिव से पढ़ते हैं. इतनी बात क्लियर हो गई. फिर ये जो एडवेंट ऑफ यूरोपियंस है, मॉडर्न इंडिया, ये तो आपका प्रिलिम्स मेंस दोनों का ही पार्ट है. बेसिकली मेंस का तो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है. इन 2013 12 क्वेश्चंस केम फ्रॉम मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री. मेंस में, इन मेंस 2013 में 12 क्वेश्चन आए थे मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से. एंड इन 2019 द क्वेश्चंस रिड्यूस्ड टू ओनली 4. ठीक है, बट क्वेश्चंस आते जरूर है. मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री आपके सिलेबस का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो वो आपको प्रिपेयर करना ही करना है. फॉर दैट यू कैन रेफर टू स्पेक्ट्रम. उसके लिए आप स्पेक्ट्रम से पढ़ सकते हो बहुत इजीली, प्लस क्लास 12th की एनसीईआरटी. दीज टू बुक्स आर इनफ टू प्रिपेयर मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, द नेशनल मूवमेंट, इंडियन किंगडम्स इन 18th सेंचुरी. ठीक है. सोशियो रिलीजियस मूवमेंट्स यू हैव टू स्टडी. देन ट्राइबल मूवमेंट्स, प्रेजेंट मूवमेंट्स आपको पढ़ने हैं. ठीक है. फ्रीडम से लेके पार्टीशन तक का सफर आपको पढ़ना है. सो दिस इज द बेसिक सिलेबस ऑफ योर मेंस. ये आपका मेंस का जीएस पेपर 1 का बेसिक सिलेबस है. यहां तक पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को, तो जल्दी से बताओ. ठीक है. सो दिस वॉज योर सिलेबस. आई हैव एक्सप्लेन्ड दैट मिडिवल इंडियन हिस्ट्री, एंशियंट इंडियन हिस्ट्री आर नॉट अ पार्ट ऑफ मेंस, बट देयर आर्ट एंड कल्चर इज अ पार्ट ऑफ मेंस. मिडिवल इंडियन हिस्ट्री, एंशियंट इंडियन हिस्ट्री, यू हैव टू रिमेंबर इंपॉर्टेंट यू नो इवेंट्स. You have to remember important administrative portions in medieval Indian history. You have to remember important features of Harappan civilization and Vedic age. Important features of Mauryan empire. Okay? For prelims. आपको prelims के लिए सिर्फ features याद रखने हैं ancient Indian history के. ठीक है? और आपको mains के लिए इनका art and culture prepare करना है. सेम गोज फॉर मिडिवल इंडियन हिस्ट्री. प्रिलिम्स में आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट फीचर्स याद रखने हैं एम्पायर्स के, और मेंस में सिर्फ आर्ट एंड कल्चर पढ़ना है इसका. सो दिस इज द बेसिक थिंग दैट यूपीएससी इज आस्किंग फ्रॉम यू. ठीक है. सो यूपीएससी इज गिवन अ वेरी क्लियर डिफाइंड सिलेबस. यू हैव टू फॉलो दैट सिलेबस एंड दैट्स इट. डोंट वेस्ट टाइम इन स्टडिंग एक्स्ट्रा. ओके.